बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि बात्या संभावना 3 दिन नॉनस्टॉप वर्षा यह जिला को हाई अलर्ट सतर्क सूचना हाई अलर्ट जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मन को वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछोंते पूर्व कभी भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु तबे पार्पण रे भिजिबो सारा ओडिशा आसिलानी आउ गोटिया लघुचाप यह अवपात होई प्रबल वर्षा कराई पारे बेसी बर्षिब दक्षिण ओडिशा और उपकूल अंचल में पानीपाग विभाग सूचना अनुसार पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि हो सारी घनीभूत हो अक्टोबर 2 सकाळ सुधा अवपातर रूप नेब तेबे 3 तारिख सकाळ सुधा दक्षिण ओडिशा उपकूल उत्तर आंध्र उपकूल में प्रबल वर्षा कराइब प्रवेश करिब तेबे आसंता काली 7 रु 30 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होवार संभावना होता गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी और कंधमाल जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर नवरंगपुर कलाहांडी गंजाम पुरी खोर्धा नयगढ़ और कटक जिला को येलो अलर्ट जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तेज 6 तारिख जाए वर्षा लगी रही आसंता काली सकाळ 8:30 पर्यंत दक्षिण ओडिशार 7 जिला को येलो वार्निंग होइछे गंजाम गजपति रायगड़ा कलाहांडी कोरापुट नवरंगपुर और मालकानगिरी को येलो अलर्ट जारी दि जाइए मत्स्यजीवी को 1 रु 4 तारिख पर्यंत समुद्र को जावाक बारण कर तेबे बंगोपसागर सृष्टि होइछि स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र लघुचाप अधिक घनीभूत हो स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत होता कहला पाणीपाग विभाग तेज आसंता काली सकाळ सुधा अवपात होगा संभावना रही 3 तारिख में दक्षिण ओडिशा आंध्र उपकूल अतिक्रम कर संभावना रही पाणीपाग विशेषज्ञ सूचना देते काली वर्षा जो दशहरा बजार फिका पड़ा सहित लोकों देवी मंडप बुला अधा रही तेबे तीव्र अवपात पाग अनुकूल रही तेबे यह उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने सहित काली सकाळ बेलू आहरी अधिक घनीभूत हो पश्चिम केन्द्र पार्श्ववर्ती उत्तर पश्चिम बंगोपसागर अंचल में आहरी अधिक घनीभूत हो एक अवपात परिणत होवार संभावना रही 3 तारिख सकाळ समय दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल अतिक्रम करने संभावना रही यार प्रभाव में आज आसंता काली सकाळ जाए 30 जिला को येलो वार्निंग दि जाइए 6 तारिख पर्यंत वर्षा लगी रही बोली पाणीपाग विभाग आकलन करपटे कटक में प्रबल वर्षा पवन कलेज छक लाइट गेट पूजा मंडप भांगिला ताजा कटक में प्रबल वर्षा संगक पवन भांगिला कलेज छक लाइट गेट किछि समय पर मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी कलेज छक दुर्गा मंडप में पहुंची थांते हेले ता पूर्व सेठारे वर्षा पवन जोगु सेठारे लाइट गेट पड़ी रास्ता अवरोध होइछे रानीहाटू कलेज छक जाए रास्ता अवरोध होता देखा मिले याफल गाड़ी चलाचल व्याहत होइछे शिविर कटक राजा बगीचार पूजा मंडपर भांगिला ताजा सर्वोदयपुर पूजा कमिटी पक्षर पूजा चलता बेले अघटन घटी आहत 3 जन को मेडिकल स्थानांतर होता सूचना रही सूचना था कि बंगोपसागर सृष्टि होइछि स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र लघुचाप अधिक घनीभूत हो स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र में परिणत होइछे यार प्रभाव में आसंता काली प्रबल वर्षा नहीं सतर्क कराइछि पाणीपाग विभाग।